ठीक है भाई, चलो। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल राहुल पांडे ब्लॉग्स। तो आज की हमारी जो जर्नी होने वाली है वो है नई दिल्ली से अमृतसर, और मैं जाऊंगा शताब्दी से। मैं फर्स्ट टाइम शताब्दी में जा रहा हूँ। देखते हैं अभी कितनी देर में हमें ये पहुँचाती है, और ट्रेन के अंदर जाके हम सारी चीज़ें बताएंगे कि क्या खासियत है इस ट्रेन में। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको ट्रेन के बारे में दे दूँ कि ट्रेन का नंबर है 12013, जो कि नई दिल्ली से अमृतसर चलती है, और ये स्टार्ट होती है शाम को 4:30 पे और मुझे पहुँचा देगी 10:30 पे अमृतसर। इसमें कोई पेंट्री कार नहीं है, लेकिन यहाँ पे फूड अवेलेबल होगा आपको, जो आप टिकट बुक करोगे उसके साथ ही आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे फैसिलिटी सीट तो ठीक ठाक है, ये तो सही है, इसमें सीट एडजस्ट हो रही है। लेट गया हूँ मैं। यहाँ पे आप अपना लैपटॉप रख के काम कर सकते हो, जैसा कि मैं अभी थोड़ी देर में शुरू होने वाला हूँ। और यहाँ पे कुछ रख के खा भी सकते हो। नीचे यहाँ पे आप पानी भी रख सकते हो, और यहाँ पे एक स्पेस और है जिसमें और कुछ रख सकते हो, मैगजीन या फिर अखबार वगैरह। चार्जिंग के लिए पॉइंट भी है, लैपटॉप चार्ज कर सकते हैं। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था, जब मैं मुंबई गया था और मैंने राजधानी की स्पीड को कैप्चर किया था कि वो कितने स्पीड तक वो लोग रन कराते हैं। आज हम देखेंगे कि ये वाली ट्रेन कितनी स्पीड में रन करती है। ट्रेन बिल्कुल राइट टाइम पे है, हमारी ट्रेन स्टार्ट हो गई है, बज गए हैं 4:30। स्पीड बढ़ ली है, मैं आपको दिखाता हूँ कि कितनी स्पीड में चल रही है ट्रेन। हमारे पास एक फ्रूटी, इसको रख देते हैं हम साइड में। ये है हमारे पास कैरेमल पॉपकॉर्न, हमारे पास एक पीनट बटर मिल्क, चाय, सॉस, एक सैंडविच। अभी क्या दिखाऊँ मैं आपको, सफ़र का एंजॉय करते हैं और खाते पीते रहते हैं। अभी देखते हैं डिनर भी मिलता है या नहीं मिलता। सफ़र काफ़ी अच्छा हो रहा है, एसी भी फुल है, ठंड थोड़ी थोड़ी लग रही है। फाइनली अभी 7 बज गया है और हमारा डिनर भी आ गया है। डिनर पे देखते हैं डिनर में क्या चीज़ है। ये हमारे पास दाल है, ये हमारे पास रोटी है, इसमें है पनीर की सब्जी, इसमें चावल है, और ये है हमारे पास एक कर्ड और एक स्पून है। टिश्यू पेपर भी है और एक पिकल भी है यहाँ नीचे। थोड़ी देर पहले बहुत सारी चीज़ें खाई थी, तो इतना ज़्यादा अभी भूख लगी नहीं है। अभी आया है तो इसको भी फिनिश कर ही देते हैं, क्योंकि रात को जब मैं पहुँचूँगा तो सारी चीज़ें बंद हो गई होंगी और कुछ भी खाने को मिलेगा नहीं, तो इसलिए अभी हम खा लेते हैं। देखो पूरे 4 मिनट में हमने क्या कर दिया यहाँ पर। तो अगला स्टेशन लुधियाना है। लुधियाना में थोड़ा सा स्टेशन पे उतर के बाहर जाएंगे। तो यहाँ काफ़ी देर से बैठा हूँ मैं, तो ज़्यादा बैठना एक जगह ठीक नहीं। अभी गाड़ी यहाँ लुधियाना से निकल चुकी है। ये ट्रेन है अमृतसर शताब्दी। टोटल किलोमीटर ये सफ़र करती है 448 यानी कि 448, जो कि 6 घंटे 15 मिनट में आपको न्यू दिल्ली से अमृतसर पहुंचा देगी। अभी रात को ज़्यादा चीज़ें मैं आपको दिखा नहीं सकता। और ट्रेनों में मैंने सफ़र किया है तो उससे थोड़ा सा हटके थी। ये पहली बार मैं शताब्दी में बैठा हूँ चेयर कार में। ये है शताब्दी का वॉशरूम, ये है मिरर,
ये है आपका सैनिटाइज़र, पानी। तो ये कुछ दिखता है आपका शताब्दी का वॉशरूम, इंडियन स्टाइल है। अभी हमें भी थोड़ा सा आया है तो हम कर लेते हैं। टाइम हो गया है अभी 10:15, 15-20 मिनट और लगेंगे हमें अमृतसर पहुंचने में। यहाँ से तकरीबन 25 से 30 किलोमीटर है और काफ़ी अच्छा रहा था ये मेरा सफ़र। जो इसके मेजर स्टेशन हैं वो हैं अम्बाला, लुधियाना, फगवाड़ा, जलंधर, फिर अमृतसर। ये इसके मेन स्टेशन है और भी बहुत सारे स्टेशन है छोटे छोटे जहाँ पे ये रुकती है। मैंने चेयर कार का टिकट लिया था जिसका प्राइस था 1147 और बहुत सारे मेथड हैं जिससे आप आ सकते हो। मैं तो ट्रेन से आया था। बाइक सिर्फ मैंने पहाड़ों के लिए रखी है क्योंकि पहाड़ों में ऐसे व्यू होते हैं जहाँ लोकल ट्रांसपोर्ट रुकते नहीं है, तो इसलिए मैं वहाँ पे बाइक ले जाना प्रेफर करता हूँ। अभी पीछे मैं मुंबई गया था तो वहाँ भी बहुत ज़्यादा मज़ा आया मुझे। बिना बाइक के भी अच्छा लगता है कई बार, और पहाड़ों में तो खैर बिना बाइक के तो मज़ा नहीं आएगा। तो इस बार हम एक डिफरेंट चीज़ ट्राई करेंगे। इस बार मैंने होटल नहीं लिया है, इस बार मैंने डोमेट्री में बुकिंग कराई है। डोमेट्री देखते हैं, मेरा पहला एक्सपीरियंस रहेगा डोमेट्री का, तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। वहाँ पर पहुँचने के बाद आप दिल्ली से अमृतसर कैसे कैसे पहुंच सकते हैं, होटल कैसे बुक करना है, चीपेस्ट वे भी आपको मैं बता दूंगा कि सस्ते से सस्ता होटल या डोमेट्री जो भी है वो सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। मैंने भी बहुत सस्ते में बुक किया था, तो इसके बाद वाली जो वीडियो होगी अमृतसर सीरीज़ की वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। उसमें बहुत ही चीपेस्ट वे में मैं रुका हूँ, वो वीडियो आप ज़रूर देखना। अभी मैं अमृतसर पहुँचने वाला हूँ, अभी यहाँ से उतरेंगे और होटल जाएँगे और सो जाएंगे। तो फाइनली अभी मैं ट्रेन से उतर गया हूँ और अभी जाऊँगा अपने होटल। तो ये वीडियो कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए नीचे लाल वाला बटन दबाकर, और बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए ताकि मैं आपको ऐसी वीडियो देता रहूँ। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।